Welcome to the students of class 9th. Today we're going to discuss one of the important and interesting poem from your Beehive textbooks from the chapter 9. The name of the poem is the Snake Train. Okay, this poem is regarding about the activities and some introductions about the snake and how he get it from the chasing sticks, and about the psychology of the person of the human beings regarding the snake. इस पोएम्स के अंदर बेसिकली हम स्नेक्स के बारे में पढ़ेंगे, एक स्नेक के बारे में कि किस तरीके से स्नेक्स अपने आप को हाइड करने के लिए, अपने आप को एक स्टिक से बचाने के लिए अलग अलग जगह ट्रैवल करता है। साथ के साथ जो ह्यूमन साइकोलॉजी है सांप को लेके, स्नेक्स को लेके कि वेदर दे आर पॉइजनस और नॉन पॉइजनस, तो यहाँ पे हम उसको आज समझेंगे। ओके, नाउ मोस्ट ऑफ अस थिंक ऑफ स्नेक्स आर फियरसम सिंबल ऑफ डेथ। हम में से सभी लोग ये महसूस करते हैं कि जो सांप है वो फियर समझ कि डर का एक सिंबल है, डर का एक संकेत है, यानी कि मृत्यु का एक संकेत है, मतलब डर का एक संकेत है जो कि मृत्यु को लेके जाता है, यानी कि डेथ के लिए एक सिग्नल है कि सांप को देखने के बाद हमें ऐसा लगता है कि अब तो डेथ श्योर है। ओके, नाउ बट द स्नेक इन दिस पोएम इज इटसेल्फ अ विक्टिम। लेकिन इस पोएम के अंदर जो सांप है, जो स्नेक है, वो खुद ही एक विक्टिम है। विक्टिम का मतलब क्या होता है? पीड़ित होता है। Okay, now the snake trying to escape the pursuing stick with a sudden curving of thin long body. ठीक है ना, जो स्नेक है वो ट्राई कर रहा है अपने आप को बचाने की, ठीक है ना, फ्रॉम द पर्सुइंग स्टिक। पर्सुइंग स्टिक का मतलब क्या होता है? एक ऐसी स्टिक जो उसको चेज कर रही है, चेजिंग स्टिक। ओके, यू कैन से तो चेजिंग स्टिक भी बोल सकते हैं यहाँ पे, या चेजिंग पर्सन भी बोल सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो स्नेक है वो बचने की कोशिश कर रहा है, किससे? चेजिंग स्टिक से बचने की कोशिश कर रहा है। विद सडन कर्विंग ऑफ थिन एंड लॉन्ग बॉडी, अचानक अपने शरीर के घुमावदार कर्व के साथ, पतले लंबे शरीर के घुमावदार कर्व के साथ, जिससे कि सांप बहुत पतला और लंबा होता है मगर वो बहुत कर्वी होता है, सडनली वो किसी भी डायरेक्शन में मूव कर जाता है। तो यहाँ पे जो लाइन का इंडिकेशन है यही है, विद सडन कर्विंग ऑफ थिन लॉन्ग बॉडी, यानी कि अचानक से अपने पतले और लंबे शरीर को वो मोड़ते हुए आगे बढ़ता है। द स्नेक ट्राइंग, यानी कि स्नेक किस चीज की कोशिश कर रहा है? एक परसुइंग स्टिक, इनकी एक छड़ी से बचने की कोशिश कर रहा है, अपने लंबे और पतले शरीर को मोड़ते हुए, अचानक मोड़ते हुए, घुमाते हुए। हाउ ब्यूटीफुल एंड ग्रेसफुल आर हिज शेप्स, कि कितने ब्यूटीफुल, कितने सुंदर और ग्रेसफुल, ग्रेसफुल मीन्स सुशोभित, कितने सजे हुए, कितने डिसेंट उसके शेप्स हैं बॉडी के, ठीक है। ब्यूटीफुली मीन्स जैसे किसी जो स्नेक है वो मूव कर रहा, कर्व ले रहा है, तो एक अलग तरीके की शेप बन जाती है जो कि बहुत ब्यूटीफुल, सुंदर के साथ साथ बहुत ही ग्रेसफुल लगे, डिसेंट लग रही है, लाइक एक्ट। जिस तरीके से कोई डांसिंग मूव होता है, इस तरीके से वो जो स्नेक का जो मूव है बहुत ही ग्रेसफुल, बहुत ही सुशोभित लग रहा है। ओके, ही ग्लाइड्स थ्रू द वाटर अवे फ्रॉम द स्टॉक, और वो, ठीक है ना, स्टॉक का मतलब होगा स्टिक, यानी कि जो हिटिंग स्टिक है, यानी कि जिस स्टिक से उसको हिट किया जा रहा है, उससे बचने के लिए वो ग्लाइड करता है, वो पानी के अंदर थ्रू द वाटर अवे फ्रॉम द स्टॉक, यानी कि पानी में चला जाता है, यानी कि पानी में मूव कर जाता है। ठीक है, मैं रिपीट करता हूँ, ही ग्लाइड्स थ्रू द वाटर अवे फ्रॉम द स्टॉक, यानी कि स्टॉक यानी कि जो हिटिंग स्टिक है, यानी कि छड़ी से बचने के लिए वो है पानी में गोता लगाता है, पानी में मूव कर जाता है, कि पानी के अंदर चला जाता है। ठीक है ना, आई रिपीट द स्टेंजा वंस अगेन, द स्नेक ट्राइंग टू एस्केप द पर्सुइंग स्टिक विद सडन कर्विंग ऑफ थिन लॉन्ग बॉडी, यानी कि जो स्नेक है वो बचने की कोशिश कर रहा है एक पर्सुइंग स्टिक, यानी कि एक चेजिंग स्टिक से, एक जो छड़ उसकी तरफ आ रही है उससे बचने की कोशिश कर रहा है, अपने लंबे और पतले घुमावदार शरीर के साथ, यानी कि घुमावदार, अचानक घूमते या मुड़ते हुए शरीर के साथ। हाउ ब्यूटीफुल एंड ग्रेसफुल आर द शेप, उसकी जो शेप्स हैं, यानी कि जो वो मूव करता है तो स्नेक के जो अलग अलग शेप्स बनते हैं बहुत ही सुंदर और ग्रेसफुल है, ग्रेसफुल में सुशोभित है। ही ग्लाइड्स थ्रू द वाटर अवे फ्रॉम द स्टॉक, स्टॉक का मतलब चेजिंग स्टिक्स, वो उस स्टिक से बचने के लिए पानी के अंदर चला जाता है। और लेट हिम गो ओवर द वाटर इनटू द रीड्स टू हाइड हिमसेल्फ विदाउट हर्ट, ओ अरे उसे पानी में जाने दो, ओ लेट हिम गो ओवर द वाटर, से पानी के ऊपर जाने दो, इनटू द रीड्स, रीड्स क्या होगा? मार्शी प्लांट, यानी कि पानी के अंदर जो बेसिकली जो वाटर एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं या जो मार्शी एरिया होता है, तो वहां पे रीड्स कहा जाता है उनको। मार्शी एरिया, दलदल वाले एरिया के अंदर जो प्लांट्स होते हैं, वाटरली प्लांट्स, वी कैन से एक्वेटिक प्लांट्स, तो एक्वेटिक प्लांट्स के अंदर उसे छुपने दो बिना किसी चोट के, यानी कि यहाँ पे
ये चीज इंडिकेट की जा रही है कि वो पानी में तो आ रहा है, उसके साथ उसे जाने दो, पानी के ऊपर जाने दो, वो मार्शी एरिया में छुप जाएगा ताकि उसे बिल्कुल भी चोट ना आए। स्मॉल एंड ग्रीन, ही इज हार्मलेस इवन टू चिल्ड्रन, यानी कि बहुत छोटा है और ग्रीन कलर का है, यानी कि हरे कलर का है, और ये बच्चों के लिए बिल्कुल भी ये हार्मलेस है, यानी कि इसमें बिल्कुल भी पॉइजन नहीं है, ये बिल्कुल भी हानिकारक नहीं है, बिल्कुल भी नुकसान देने वाला नहीं है। ठीक है। अलॉन्ग द सैंड, यानी कि मिट्टी के बगल में, रेत के बगल में, ही ले अंटिल ऑब्जर्व, यह पड़ा रहेगा या लेटा रहेगा जब तक कि इसको देखा नहीं जाता और जब तक इसका पीछा नहीं किया जाता। आई रिपीट, अलॉन्ग द सैंड ही ले स्टिल until observe and chase away, ठीक है ना, यानी कि सैंड पे हमेशा लेटा रहेगा जब तक कि इसको देखा नहीं जाता और इसका पीछा नहीं किया जाता। एंड नाउ ही वेनिश इनटू द रिपल्स अमंग द ग्रीन स्लिम रीड्स, और अब ये रिपल्स, रिपल्स का मतलब क्या होगा, वेव्स, यानी कि समुद्र या पानी की लहरों के बीच में ये गायब हो गया। वेनिश का मतलब गायब हो गया। अमंग द ग्रीन स्लिम रीड्स, उन ग्रीन यानी कि हरे मार्शी प्लांट्स के अंदर, या हरे एक्वेटिक जो प्लांट्स है पानी के अंदर, उनके अंदर वो गायब हो गया। तो दिस विल द एंड ऑफ अ लिटिल इंटरेस्टिंग पोएम फ्रॉम द चैप्टर 9. You have to note down the word meaning, and if you have any doubt regarding the meaning and the narration of these poems, you can watch the video repeatedly. Okay, till then, goodbye.